अगर आप भी बचे हुए चावलों को बेकार समझकर फेंक देते हैं या फिर आपको समझ नहीं आती कि इन चावलों को कैसे इस्तेमाल किया जाए, तो आज की वीडियो में मैं आपसे बहुत ही ज़बरदस्त आइडिया शेयर करने वाली हूँ कि किस तरह से आप जो लेफ़्ट ओवर चावल होते हैं, बॉयल चावल, उनको इस्तेमाल करके एक ज़बरदस्त सी चीज़ बना सकते हैं जो कि बच्चों की बहुत ज़्यादा फेवरेट होती है, बड़ों की भी होती है लेकिन बच्चों के लिए गिफ्ट होती है। सो वेलकम बैक। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने ले लिए हैं जी चावल और इसको हम सबसे पहले ऐड करने वाले हैं अपने मिक्सर ग्राइंडर के जग में डाल देंगे। पहले हम थोड़ी सी क्वांटिटी डालेंगे और इसके साथ जो नेक्स्ट चीज़ इसमें ऐड करने वाले हैं कि अगर आपके पास चावल ज़्यादा हैं तो आप उसकी क्वांटिटी थोड़ी थोड़ी करके जग में इस तरह से ऐड करें और इसको आपने ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करने के लिए आपने इसमें जो चीज़ ऐड करनी है, सबसे पहले है जी चीनी। वो आप अपने चावलों के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा चावल हैं तो आप इसमें चीनी की मिकदार ज़्यादा करेंगे, 3 से 4 चम्मच कर लें। अगर आपके पास चावल कम हैं तो मिनिमम 1 कप में आपने 4 स्पून जो टेबल स्पून है वो आपने चीनी ऐड करनी है। इसके साथ ही 1 कप भर के मैंने रूम टेम्परेचर जो मिल्क है, फुल क्रीम मिल्क, आपने बालाई समेत आपने इसके अंदर ऐड करना है। 1 कप भर के दूध इसमें ऐड करना है और इसके दूध ऐड करने के बाद इसमें हम कोई कंडेंस मिल्क इस्तेमाल नहीं कर रहे क्योंकि हर घर में कंडेंस मिल्क नहीं होता है। तो इसमें जो बेसिक चीज़ें मैंने ऐड की हैं वो हर घर में मौजूद होती हैं। बिल्कुल सिंपल और देसी टाइप का हम ये बनाने वाले हैं और आई होप कि ये सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो इसके बाद आपने इसको ग्राइंड करना है और हमने इसमें और दूध ऐड नहीं करना। इसको मैंने चेक किया है तो अभी ये काफ़ी ज़्यादा रनी है, पतला है, तो इसके अंदर चावल मैं थोड़े से और ऐड कर दूंगी। ये इसको हमने एक पेस्ट की फॉर्म में लेके आना है। यहाँ पे मैंने इसको ग्राइंड कर लिया और आप देख सकते हैं कि अब इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है। हमें बिल्कुल इस तरह ही चाहिए। इस पॉइंट पे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि अगर आपके चावल हार्ड हैं और वो बहुत अच्छे से बिल्कुल इसके अंदर ब्लेंड नहीं हुए हैं तो फिर आप एक स्ट्रेनर की मदद से इसको स्टेन कर लें और जो बाकी इसका मिक्सचर आएगा वो आप इस्तेमाल कर लें और जो हार्ड फॉर्म में इसके ज़र्रात होंगे उनको आप निकाल दें, ताकि क्योंकि हमें बिल्कुल ये क्रीमी फॉर्म में चाहिए, बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ये कप्स ले लिए हैं। मेरे पास ये बारीक से कप थे कहवे वाले, इनको मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसके अंदर अपनी पसंद की कोई भी टॉपिंग वगैरह ऐड कर सकते हैं, कोई भी नट्स ऐड कर सकते हैं, या फिर आपके पास इस तरह से चॉकलेट स्प्रेडिंग है, अपनी पसंद से आप इसमें कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे ये चॉकलेट स्प्रेडिंग थोड़ी थोड़ी सी कप के साइडों पे लगा दी है और इसके अंदर मैंने जो अभी हमने ब्लेंड किया वो मिक्सचर है वो डाल दिया मैंने। और इसके साथ ही हम इसमें आइसक्रीम स्टिक्स को इस तरह से इंसर्ट कर देंगे ताकि ये इसके अंदर अच्छे से फिक्स हो जाएगा और जब ये अच्छे से फ्रीज हो जाएगा तो ये बहुत ज़बरदस्त सी फॉर्म में आ जाएगा। इसके अलावा अगर आप इस तरह से कप्स में नहीं डालना चाह रहे हैं तो आप किसी भी कंटेनर में जो लेफ़्ट ओवर रह जाएगा पेस्ट, उसको आप इस तरह से किसी भी बॉक्स में, किसी भी कंटेनर में डाल के अपने फ्रीज़र में रख दें और जब वो फ्रीज़ हो जाएगा तो फिर हम इसको इस्तेमाल करके दिखाऊंगी मैं आपको। यहाँ पे ना मैंने इसमें एक चीज़ और बताना आपको भूल गई थी कि इसके अंदर आपके पास अगर वनीला एसेंस है तो आप वो ऐड करें। मतलब टोटल इसमें हमने 4 चीज़ें ऐड की हैं, लेफ़्ट ओवर चावल, 1 कप दूध, थोड़ा सा आप चंद ड्रॉप्स वनीला एसेंस के और चीनी। बस ये 4 चीज़ें डाल के जो कि हर घर में मौजूद होती हैं वो आपने डाल के ये बनानी है और बच्चों की बहुत ज़्यादा फेवरेट होने वाली है। अगर आपके बच्चे चावल नहीं खाते हैं बॉयल, या फिर आपके पास एक्स्ट्रा चावल है और आपको समझ नहीं आ रही कि आप उसको कैसे यूज़ करें, तो ये आइडिया आप लाजमी ट्राई कर सकते हैं। यकीनन आपके बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आएगा और आप इससे जो आपके बचे हुए चावल हैं इसके बाद आप बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगी। छोटा सा ये आइडिया लगा के आप इसको बना सकती हैं और इसको एंजॉय कर सकती हैं। तो आई होप कि आपको ये आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको और अच्छे आइडियाज़ भी इस तरह के मिलते रहें। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखें। गर्मियाँ हैं, छुट्टियाँ हैं, बच्चों को बना के दें और ख़ुद भी इंजॉय करें और अपने बचे हुए चावलों को, रिस्क होता है अल्लाह पाक का, इसे ज़ाया ना होने दें। तो इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।